दोस्तों पहले ये वीडियो देखो, फिर इसके कमेंट्स के मजे लेंगे। आँखों में बस तेरी सूरत और दिल में बसा है प्यार तेरा। अरे भाई ये तो टाइगर से सीधे टेडी बियर बन गया। अब मौत मुझे क्या रोकेगी, बस करना है दीदार तेरा। ये है भाई दबंग का डब्बा वर्जन। हर हाल में तुझसे मिलना है, चाहे सूली चढ़ना पड़ जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। लगता है फार्म हाउस पर रेड पर गई। हगने आया था, पानी लाना भूल गया। ये किसकी भैंस खुली रह गई? भाईजान का ये वर्जन कैसा लगा कमेंट्स में बताओ।